इस वीडियो में देखेंगे एमसीक्यूज ऑन कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज पार्ट टू विच कवर्स डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट एंड ऑस्मोटिक प्रेशर। अ कोलिगेटिव प्रॉपर्टी डिपेंड्स अपॉन केमिकल नेचर ऑफ द पार्टिकल्स, साइज ऑफ द पार्टिकल्स, नंबर ऑफ पार्टिकल्स, टेम्परेचर ऑफ द सोल्यूशन। अब देखिए कोलिगेटिव प्रॉपर्टी जो है दैट इज इंडिपेंडेंट ऑफ नेचर, या फिर ये बाकी के जो ऑप्शन है टेम्परेचर एंड ऑल दिस थिंग्स, इट डिपेंड्स ऑन नंबर ऑफ पार्टिकल्स एंड देयरफॉर सी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, Which of the following is a colligative property? Surface tension, viscosity, osmotic pressure, or optical rotation? सभी colligative properties पता होना जरूरी है। These are the colligative properties: lowering of vapor pressure, elevation of boiling point, depression of freezing point, and osmotic pressure. And therefore, C, osmotic pressure, is the correct option. Next question: Which of the following statement is true? Osmosis can be reversed by application of pressure on the solution. Yes, hold करते हैं. Osmosis is non-spontaneous. No. Osmosis and diffusion are same in solution. No, these things are not same. Barometer can be used to measure osmotic pressure. No. And therefore, A is the correct answer. The order of osmotic pressures of equimolar solutions of BaCl to NaCl and glucose will be. देखिए ऑर्डर यहाँ पे दी गई है, इनमें से जो नंबर ऑफ पार्टिकल्स या नंबर ऑफ आयन ज्यादा प्रोड्यूस करेगा वो ज्यादा ऑस्मोटिक प्रेशर क्रिएट करेगा। देखते हैं ग्लूकोज जो है वो तो सिंगल मॉलिक्यूल है, NaCl जो है वो आयनाइज होगा Na प्लस एंड Cl माइनस, BaCl2 है वो बनेगा Ba प्लस 2 एंड 2 Cl माइनस, मीन्स ये थ्री पार्टिकल्स या थ्री आयन प्रोड्यूस करेगा एंड देयरफॉर BaCl2 देन NaCl एंड ग्लूकोज, ए इज द करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, When a non-volatile solute is added to a solvent, the freezing point of the solvent increases, remains the same, decreases, या none of these? अभी हमने देखा colligative properties, there is a depression in freezing point. इसका मतलब क्या है? Decreases. C is the correct answer. Properties which depends on number rather than the nature of the dissolved particles in solution is called intensive property, colligative property, extensive property, या constitutive property. This is what the definition of colligative property, where B, colligative property, is the correct answer. The depression of freezing point is measured by using this formula, where Kf is called as molar depression constant, freezing point depression constant, cryoscopic constant, all of these. Cryoscopic constant, it's a well-known term, जिसे freezing point depression constant भी कहते हैं या फिर molar depression constant भी कहते हैं. Therefore, D, all of these is the correct answer. The ratio of the colligative effect produced by an electrolyte solution to the corresponding effect for the same concentration of a non-electrolyte solution is known as mole fraction. Mole fraction तो नहीं कहते हैं, lowering of vapor pressure या relative lowering of vapor pressure भी नहीं कहते हैं, इसे कहते हैं Wantoff factor. Okay, and therefore D is the correct answer. Next question, freezing point depression is measured by Beckmann's method, Landberg's method, both A and B, Smith and Menzies method. So very simple question, the correct option is A, Beckmann's method. Next question, which of the following is a colligative property? KB, KF, del, TF and degree of ionization. Degree of ionization तो नहीं है और only KB या KF भी नहीं, जहां पे डिफरेंस होगा दैट शुड बी दी कोलिगेटिव प्रॉपर्टी एंड देयरफॉर डेल टी एफ इज द करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, ड्यूरिंग डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट इन अ सॉल्यूशन द फॉलोइंग आर इन इक्विलिब्रियम, सो दीज आर द ऑप्शंस। दिस इज वेरी सिंपल बट कंफ्यूज क्वेश्चन। फ्रीजिंग इज टेक प्लेस दैट टाइम दैट फ्रीजिंग इज ऑफ दैट सॉल्वेंट ओनली एंड देयरफॉर लिक्विड सॉल्वेंट एंड सॉलिड सॉल्वेंट इज द करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, द डिप्रेशन ऑफ फ्रीजिंग पॉइंट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू मोल फ्रैक्शन ऑफ सोल्यूशन, मोलैरिटी, मोलैलिटी या मोलैरिटी ऑफ सॉल्वेंट। देखिए इसमें सोल्यूशन और एक सॉल्वेंट है तो मोल फ्रैक्शन तो नहीं है या सॉल्वेंट की भी टर्म नहीं है, इसलिए ए और डी को रिमूव करेंगे। आइदर मोलैरिटी ऑफ द सोल्यूशन या मोलैलिटी ऑफ द सोल्यूशन, इनमें से जो करेक्ट ऑप्शन है दैट इज नथिंग बट डी, मोलैलिटी, सी इज द करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, डेल टी एफ इज Kf, Kf into M, Kf by M, M by Kf, where Kf is a cryoscopic constant and the correct answer is B, Kf into M. Next question, the flow of solvent through a semi-permeable membrane from pure solvent to solution is called as diffusion, osmosis, effusion या filtration. अभी देखिए इसमें effusion या filtration जो है funny type के options है, आपका कंफ्यूजन डिफ्यूजन या ऑस्मोसिस में हो सकता है, लेकिन जब भी बात सेमी परमेबल मेम्ब्रेन की आती है उस टाइम योर आंसर शुड बी ऑस्मोसिस, देयरफॉर बी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओनली दीज पार्टिकल्स पास थ्रू अ सेमी परमेबल मेम्ब्रेन, मॉलिक्यूल्स ऑफ सॉल्यूट
मॉलिक्यूल्स ऑफ सॉल्वेंट, कॉम्प्लेक्स आयन एंड सिंपल आयन्स। सो हियर कॉम्प्लेक्स आयन को सबसे पहले इलिमिनेट करेंगे, बचा मॉलिक्यूल्स ऑफ सोल्यूट, सॉल्वेंट या सिंपल आयन्स। इसका आंसर है मॉलिक्यूल्स ऑफ सॉल्वेंट, बी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज ऑफ अ सोल्यूशन डिपेंड ऑन नेचर ऑफ सोल्यूट, नेचर ऑफ सॉल्वेंट, द रिलेटिव नंबर ऑफ सोल्यूट एंड सॉल्वेंट पार्टिकल्स, नन ऑफ दीज। ये देखिए, कोलिगेटिव प्रॉपर्टीज जो है दैट इज ऑलवेज इंडिपेंडेंट ऑन द नेचर ऑफ सोल्यूट, इसलिए नेचर के दोनों ऑप्शन को इलिमिनेट करेंगे। अब रहा रिलेटिव नंबर ऑफ सोल्यूट एंड सॉल्वेंट पार्टिकल्स, दिस इज व्हाट द करेक्ट ऑप्शन, सी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एबनॉर्मल मॉलिकुलर मासेस आर ऑब्टेन व्हेन देयर एग्जिस्ट डिसोसिएशन ऑफ मॉलिक्यूल्स, एसोसिएशन ऑफ मॉलिक्यूल्स, आइदर ए और बी या नन ऑफ दिस। अगर मॉलिकुलर मासेस में कोई चेंज आ रहा है दैट मे बी ड्यू टू आइदर डिसोसिएशन और एसोसिएशन, एंड देयरफॉर द ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर। द फ्लो ऑफ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स थ्रू सेमी परमेबल मेम्ब्रेन कैन टेक्स प्लेस फ्रॉम डायल्यूट टू कॉन्सेंट्रेट सोल्यूशन, कॉन्सेंट्रेट टू डायल्यूट, एनी वन सोल्यूशन टू द अदर, नन ऑफ दिस। इसमें सबसे गलत जवाब जो है दैट इज एनी वन सोल्यूशन टू अदर या नन ऑफ दिस को इलिमिनेट करेंगे। इसके बाद बच्चा डायल्यूट टू कॉन्सेंट्रेट या कॉन्सेंट्रेट टू डायल्यूट, इसके लिए एक एग्जाम्पल देखेंगे। यहाँ पे कॉन्सेंट्रेट सोल्यूशन है, ये डायल्यूट सोल्यूशन है, यहाँ पे सेमी परमेबल मेम्ब्रेन है, सो ऑब्वियसली इन दोनों में इक्विलिब्रियम होगा, यानी इसका कॉन्सेंट्रेशन जो है वो कम होगा और इसका कॉन्सेंट्रेशन जो है वो बढ़ेगा। ये कब पॉसिबल है, जब सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स विल फ्लो फ्रॉम डायल्यूट सोल्यूशन टू कॉन्सेंट्रेट सोल्यूशन, एंड कॉन्सेंट्रेट सोल्यूशन जो है वो डायल्यूट हो जाएगा, एंड देयरफॉर ए इज द करेक्ट आंसर, डायल्यूट टू कॉन्सेंट्रेट सोल्यूशन। द एक्सटर्नल प्रेशर अप्लाइड टू द सोल्यूशन इन ऑर्डर टू स्टॉप द पैसेज ऑफ सॉल्वेंट मॉलिक्यूल इन टू थ्रू अ सेमी परमेबल मेम्ब्रेन इज कॉल्ड एज ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक प्रेशर, ऑप्टिकल प्रेशर या वेपर प्रेशर। सबसे पहले ऑप्टिकल प्रेशर को इलिमिनेट करेंगे। अब बचा ऑस्मोसिस, ऑस्मोटिक प्रेशर या वेपर प्रेशर, वेरी सिंपल, द आंसर इज ऑस्मोटिक प्रेशर। नेक्स्ट क्वेश्चन, द वॉन्ट ऑफ इक्वेशन फॉर एन मोल्स ऑफ सोल्यूट डिजॉल्व इन वी लीटर्स ऑफ सोल्यूशन इज। अभी आपको ये अगर इक्वेशन पता होगा तो आराम से आप इसका आंसर लिख सकते हैं, लेकिन फिर भी थोड़ा सा अगर लॉजिक लगाएंगे, यहाँ पे वी जो है वो इम्पोर्टेंट है, सो जिसमें वी नहीं है उसको इलिमिनेट करते हैं। ओके, दिस एंड दिस, इन दोनों को इलिमिनेट करते हैं। नाउ इन दोनों में आप देख सकते हैं यहाँ पे पी है, वेयर पाई इटसेल्फ इज ऑस्मोटिक प्रेशर, यहाँ पे दूसरे कोई प्रेशर की जरूरत नहीं है। ओके, एंड देयरफॉर बी इज द करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्मोटिक प्रेशर कैन बी मेजर्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग इंस्ट्रूमेंट, मैनोमीटर, बैरोमीटर, ऑस्मोमीटर या नैनोमीटर। नैनोमीटर सबसे गलत जवाब, उसे इलिमिनेट करेंगे, एंड द करेक्ट आंसर इज ऑस्मोमीटर। ऑस्मोटिक प्रेशर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू वेपर प्रेशर ऑफ प्योर सॉल्वेंट, लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, रिलेटिव लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर, नन ऑफ दिस। सो इट्स वेरी सिंपल क्वेश्चन, वेयर रिलेटिव लोअरिंग ऑफ वेपर प्रेशर इज द करेक्ट आंसर। हम वन टॉप इक्वेशन को लेके इस चीज को प्रूव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, द ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ अ सोल्यूशन इंक्रीजेस इफ इट्स वॉल्यूम इंक्रीज, इट्स टेम्परेचर डिक्रीज, नंबर ऑफ सोल्यूट मॉलिक्यूल इंक्रीज या नन ऑफ दिस। देखिए, टेम्परेचर वॉल्यूम से कुछ नहीं होगा, सोल्यूट मॉलिक्यूल जो है वो इंपॉर्टेंट है, सी इज द करेक्ट आंसर। एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर द ऑस्मोटिक प्रेशर ऑफ डायल्यूट सोल्यूशन इज इंडिपेंडेंट ऑफ इट्स कॉन्सेंट्रेशन, इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू इट्स कॉन्सेंट्रेशन, इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू इट्स कॉन्सेंट्रेशन या नन ऑफ दिस। अभी हमने देखा दैट इज डिपेंड ऑन द नंबर ऑफ सोल्यूट पार्टिकल्स, दैट इज नथिंग बट द कॉन्सेंट्रेशन, एंड देयरफॉर बी इज द करेक्ट आंसर। The pressure applied to prevent osmosis is called osmotic pressure, partial pressure, vapor pressure या preventive pressure. I think this would be very simple question. The correct answer is osmotic pressure. Osmotic pressure is measured quickly and accurately by. So these are the options and it's very simple. Barclay and Hartley method is the correct answer. Osmotic pressure of a solution is directly proportional to molecular weight of solute, molecular weight of solvent, mole fraction of solute या none of these. देखिए, यहाँ पे solvent का तो कोई role नहीं है, okay? Molecular weight भी नहीं, mole fraction of solute is the correct answer. In osmosis phenomena, solvent molecules move from higher concentration to lower concentration, solvent molecules move from lower to higher concentration, solute molecules move from higher to lower या lower to higher. इसमें सोल्यूट तो नहीं मूव होंगे, ओके, इसलिए सी और डी को इलिमिनेट करेंगे। फ्रॉम दिस टू हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर या लोअर टू हायर, सो हमने इसके पहले भी इसको डिस्कस किया, एंड द करेक्ट आंसर इज सॉल्वेंट मॉलिक्यूल्स मूव फ्रॉम लोअर टू हायर कॉन्सेंट्रेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन, द वेपर प्रेशर विल बी लोएस्ट फॉर विच ऑफ द 0.1 मोलर सोल्यूशन, शुगर, KCl, AgNO3 या CuNO3 ट्वाइस। इसका आंसर आपको कॉमेंट बॉक्स में करना है। आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर। थैंक यू, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।